स्प्लिट एयर कंडीशनर में नॉइस क्यों आता है। जैसे कि मैं एक नॉइस में सुनाने की कोशिश करूंगा आपको, इस तरह से आप सुन सकते हैं। आप इधर देखिए, एक छोटा सा क्लिप में दिखाना चाहूँगा इसमें नॉइस कैसा आ रहा है, वाइब्रेशन का नॉइस आ रहा है। सुनिए आप इसको ध्यान से। अगर आपके साथ ऐसा होता है, ये देखिए ढीला है। जैसे कि होता है टॉप का जो फ्रंट कवर होता है जहाँ से फिल्टर हम निकालते हैं, वहाँ से भी वाइब्रेशन का नॉइस आता है। और जो फ्लैप होता है, जो स्विंग होता है हमारा फ्लैप, वहाँ से भी नॉइस आता है। उसे कैसे फिक्स कर सकते हैं और रीज़न क्या होता है नॉइस आने का, कंप्लीट वीडियो में हम समझने वाले, छोटा सा वीडियो होने वाला है, इसलिए वीडियो को कंप्लीट देखते रहिए। और उससे पहले मैं बताना चाहूँगा हमेशा की तरह कि अगर आपने अभी तक अमरेश 11 टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो चलिए प्रैक्टिकल उसे हम सीखते हैं फिक्स करके कि कैसे फिक्स किया जाता है। कोई भी नॉइस हो, इंडोर में सिर्फ वही नॉइस आता है, एक फ्लैप का आता है, एक टॉप कवर का आता है और एक ब्लोअर का आता है। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं। ये हमारे पास 2 टन का स्प्लिट एसी है। आप इसमें देख सकते हैं वाइब्रेशन का साउंड आ रहा है इसमें से। देखिए कैसा साउंड आ रहा है। अब इस साउंड को कैसे फिक्स करेंगे इसको देखिए। तो स्टेप बाय स्टेप एक एक करके हम देखेंगे कि पहले साउंड को पकड़िए कि साउंड आ कहाँ से रहा है। ठीक, ये देखिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए कैसा वाइब्रेशन कर रहा है स्विंग इसका। ये जो फ्लैप है, फ्लैप, ये देखिए फ्लैप वाइब्रेशन कर रहा है। ये देखिए रुक गया। एक और वाइब्रेशन है, एक और साउंड आ रहा है, 2 साउंड आ रहा है इसमें से। एक तो ये फ्लैप है, ये देखिए बंद हो गया। अब इसे फिक्स कैसे करेंगे, क्योंकि आप तो ऐसे पकड़ के बैठेंगे नहीं। इसके लिए अगर मार्केट में आप ये छोटा सा देख रहे हैं ना, ये छोटा सा कवर लगा हुआ है, इसमें फ्लैप बैठा हुआ है। इसको अगर आप परचेस करते हैं, अगर मिल जाता है साइज़ का, तो ला करके नया लगाइए इसको। और नहीं तो आप इसको फिक्स कैसे कर सकते हैं, सिर्फ कहीं तो आप पेपर लगा करके फिक्स कर सकते हैं। ये देखिए, ये देखिए कितना डग है। ऐसा नहीं होता है, जब नया रहता है तो ऐसा नहीं होता है। नीचे वाला देखिए, नीचे वाला भी। अभी देखिए साउंड कैसे बंद हो जाएगा, मैं दबाऊंगा जब। ये देखिए ये फ्लैप का साउंड बंद हो गया। तो इसे फिक्स करने के लिए बस इसमें आप कुछ पेपर ऊपर कुछ लगा करके फिक्स कर सकते हैं, अगर सिस्टम पूरा ना हो जाए तो। देखिए कैसा वाइब्रेशन कर रहा है, ये देखिए यही साउंड है जो आता है फ्लैप का। देखिए कैसे हिल रहा है फ्लैप, ये देखिए रुक गया अभी। तो इसको सिर्फ आप पेपर लगा करके फिक्स कर सकते हैं अगर पुराना हो गया है सिस्टम तो, नहीं तो आप इसको बंद नहीं कर सकते। अब सेम इस तरह का जो कवर है ना, इसमें लगा हुआ है कवर, ये देखिए कवर जो लगा हुआ है ये प्लास्टिक का, इसको आप अगर कहीं मिलता है तो ला करके लगाएं, तभी ये सही होगा। अब एक और साउंड आ रहा है इसमें, ये जो एक कवर है ना इसका, ये देखिए हिल रहा है। ये देखिए ये पुराना हो जाता है। अब मैं यहाँ से, ये देखिए कैसे वाइब्रेशन कर रहा है, देखिए इसे इस तरह से ऐसे दबाएंगे, देखिए रुक गया साउंड इस तरह से। तो इसमें आप कोई तार लगा करके बांध सकते हैं इसमें, या तो आप इसमें टेप मार सकते हैं। देखिए पहले से टेप मारा हुआ है, किसी ने मारा था। ये देखिए बंद हो गया साउंड। ये जब पुराना हो जाता है ना तो ऐसे ही ये प्रॉब्लम करता है स्प्लिट एसी। अच्छा एक और साउंड मैं इसमें सुनाता हूँ आपको, इसको कैसे फिक्स करते हैं। ये नॉर्मली हो जाता है क्योंकि जब ना सर्विस करने आते हैं टेक्नीशियन तो इसको ये गलती कर देते हैं, जिसकी वजह से साउंड आता है। देखिए वाइब्रेशन कैसे कर रहा है, देखिए ध्यान से। देखिए वाइब्रेशन हो रहा है, ये हिस्सा एक कैसे हिल रहा है, ये देखिए ढीला है पूरा। ये एक्चुअली होता क्या है, यहाँ पे लॉक होते हैं, ये देखिए ये लॉक होते हैं, ये ध्यान से देख लीजिए। इसमें जा कर के बैठता है क्या,
नज़दीक से मैं आपको दिखा दूं। ये देखिए, ये जाकर के उसमें बैठता है। तो ऐसे जब दबाएंगे इसको ना, इसको यहाँ से ऐसे प्रेस करेंगे, देखिए बैठ गया। यहाँ से देखिए बैठ गया। अब देखिए कुछ साउंड कम हो गया। यहाँ से 4 लॉक होते हैं, एक यहाँ होता है लॉक, एक यहाँ होता है, एक यहाँ होता है, एक यहाँ होता है, 4 लॉक होते हैं। देखिए लॉक बैठ गया, साउंड कितना कम हो गया। इस तरह से साउंड करता है ये, स्प्लिट एसी नॉइज़ करता है इस तरह से। मैं थोड़ा सा इमेज कैप्चर कर रहा हूँ ताकि थंबनेल बना सकूँ। देखिए मैं पकड़ के रखा हूँ, साउंड कितना कम है। इस तरह से आप अपने घर पे ही अपना साउंड खुद ही टेक्नीशियन बुलाने की ज़रूरत नहीं है, आप खुद से कर सकते हैं। अगर पुराना सिस्टम है तो टेक्नीशियन भी उसको नहीं कर सकते। तो मुझे लगता है कि आपकी समझ में आ गया होगा कि ये नॉइज़ को कैसे फिक्स किया जाता है, और आपकी समझ में आ गया हो। वीडियो पसंद आया होगा आपको। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक अमरेश 11 टेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल पाए। क्योंकि दोस्तों हम आपके लिए ऐसे यूजफुल वीडियो हमेशा लेकर के आते रहते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।